गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स एंड वेलकम टू द ऑनलाइन लेक्चर ऑफ शरद भीम और इंग्लिश हाई स्कूल. ओके, इन लास्ट लेक्चर वी हैव कंप्लीटेड टिल डायरेक्ट वेरिएशन, राइट? व्हाट इज डायरेक्ट वेरिएशन? दैट कॉन्सेप्ट वी हैव कंप्लीटेड एंड द प्रैक्टिस सेट 7.1 आल्सो वी हैव कंप्लीटेड. ओके, नाउ टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट विद अ न्यू कॉन्सेप्ट दैट इज इनवर्स वेरिएशन. प्रैक्टिस सेट 7.2 इज बेस्ड ऑन दिस पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट. ओके, सो फर्स्ट वील सी वॉट इज इनवर्स वेरिएशन. The statement x inversely proportional to y can also be expressed as there is inverse variation in x and y. If x and y are in inverse proportion, x into y is constant. Assuming that the constant to be k, it is easy to solve a problem. Okay, so when x and y they are in direct proportion, right? तो हम लोग साइन क्या यूज करते हैं डायरेक्ट प्रोपोर्शन के लिए? दिस सिंबल वी यूजेस, ओके, फॉर शोइंग द डायरेक्ट प्रोपोर्शन बिटवीन टू वेरिएबल्स दैट इज एक्स एंड वाई. मीन्स टू क्वांटिटीज क्या हो रही है, सेम मैनर में वेराई करेंगी. मीन्स इफ वन इज इंक्रीजिंग द अनदर विल ऑल्सो बी इंक्रीजिंग, एंड इफ वन इज डिक्रीजिंग द अनदर विल ऑल्सो बी डिक्रीजिंग. सच कंसेप्ट, सच रिलेशन इज कंसिडर्ड एज द डायरेक्ट वेरिएशन, डायरेक्ट प्रोपोर्शन. गॉट इट? नाउ हियर व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट, we are talking about inverse variation. So the term inverse simply implies the opposite one, right? Means if x is increasing, the y will goes on decreasing. Okay, means if x kya hoga, increase hoga. Okay, so y jo quantity hai na, jo another variable rahega, wo kya ho jayega, decrease ho jayega. And in opposite manner, if x will decrease, y will increase. So that concept is called as inverse variation. Got it? Aur inverse variation ko aap kaise express karoge? वन अपॉन वेरिएशन साइन. ओके, मीन्स वेरिएशन का जो सिंबल है वो कैसे रखोगे आप डिनोमिनेटर में? वन अपॉन वेरिएशन साइन. ओके, सो एक्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू वाई, इसको हम लोग ऐसे एक्सप्रेस करेंगे, ऐसे रीड करेंगे. ओके, हियर यू कैन सी इफ एक्स वेराइज इनवर्सली एज वाई, देन एक्स इन टू वाई इज कॉन्स्टेंट. मीन्स एक्स इनवर्सली वेराइज एज वाई इज रिटर्न एज एक्स inversely proportional to y. Means आप उसको कैसे express करोगे? Like this. Okay? So if x is directly inversely proportional to y, so what you will do? जब आप proportional की sign remove करोगे, so यहाँ पर आप क्या करते हो? Equal की sign add करोगे और k symbol use करोगे. It means it will become x is equals to k upon y. Means आप जब ये remove करोगे तो आप equal and k add करोगे, right? So constant कैसे मिलेगा आपको? When you will get constant, you will get when you will multiply x and y, right? मीन्स क्या करोगे आप, यहाँ पे जो डिनोमिनेटर में y था वो आप यहाँ पे शिफ्ट कर दिए है ना, तो डिवीजन से क्या हो गया, वो मल्टीप्लीकेशन. सो k की वैल्यू कब मिलेगी आपको? x और y को मल्टीप्लाई करने पे, राइट? सो कॉन्स्टेंट ऑफ वेरिएशन इज x इंटू वाई, एंड इक्वेशन ऑफ वेरिएशन इज x इंटू वाई इज इक्वल्स टू k. ओके, नाउ नेक्स्ट, हियर यू कैन सी सम सॉल्व एग्जांपल. First, I'll explain you what is given here in the first example. If A varies inversely as B, then complete the following table. Means E, A and B, they are two variables. Okay, so those variables are varying in the inverse proportion. Okay, they are varying in the inverse manner. So what we have to do, we have to find the value of A and B simultaneously. Okay, means in first cases, both the values are given to you. So using this value, you will find the value of constant, that is K. After that, in second condition, the value of B is missing, so you have to find the value of B. Okay, so now let's solve with solution. First step, आप क्या करोगे? As we have done in the direct proportion. Okay, जैसे हम लोगों ने direct proportion में करे थे, सबसे पहला step क्या होता है आपका? आपको value of K find करना होता है. So you will find the value of K. Okay, so first you will write here the condition. A is inversely proportional to B. Okay. How you will express A inversely proportional to B? So you will write like this condition. Okay, after that you will remove this sign, right, by the equal symbol and K, that is constant, right? So you will write here A is equals to K upon B. It means what you will got here, K ki value kaise milegi aapko? When you will multiply the values of A and B. So A and B ki values, what is the value of A? That is 6. Value of B, it's 20. So when you will multiply 6 and 20, you will get the value of K, that is constant of equation. Okay, constant of variation. So 6 into 20 is what? 120.
सो कॉन्स्टेंट ऑफ वेरिएशन इज 120. गॉट इट? दिस इज अवर फर्स्ट स्टेप. देन द सेकेंड स्टेप, we'll use this value k is equals to 120, we'll use the value of a, that is 12. We have to find the value of b by using the equation of variation. So what will be the equation? You will substitute the value of k, that is a into b is equals to 120. Yeah, kya hai equation hai, right? When you will substitute the value of k. Now we know the value of a, that is 12, right? Value of a kya given hai aapko, 12, and b we are supposed to find. So we'll keep the value of a, that is 12, b will as it is, we'll keep it as it is, and 120 will be as it is. Okay, now b find karna aapko value of b. So what you will do, you will shift the 12 to the right hand side. Okay, so yahan par multiplication mein, to jab aap 120 ke paas 12 ko shift karoge, so it will become division. Okay, ye divide ho jayega. So aapko multiply divide karna hai, 12 ones are 12, 12 ones are 12, and 0 will be as it is. So here you will get the value of b as 10. Got it? So here you can see, in first case the value of 6 is what? The value of a is what? 6. So b ki value kya thi? 20. But jab a ki value increase ho gayi, 12 ho gayi, hai na? So b ki value decrease ho gayi, it become 10, right? So it means jaise jaise a increase hota ja raha hai, aapko values kam hoti jayegi b ki. Now second case mein aap dekhoge, a ki value 15 hai. So what will be the value of b? सो आप सब्सटीट्यूट करोगे ए की प्लेस पे 15, बी की वैल्यू फाइंड करना है 120 विल बी एज इट इज. सो बी इज इक्वल्स टू 120 अपॉन 15, एंड यू नो 15 एट्स आर 120. सो इट मीन्स वैल्यू ऑफ बी इज व्हाट? 8. सो एज यू कैन सी द वैल्यू ऑफ ए हैज इंक्रीज्ड हियर बाय फ्रॉम 12 टू 15. सो द वैल्यू ऑफ बी इज डिक्रीज्ड 10 टू 8, राइट? सो दैट इज कंसिडर्ड एज द इनवर्स वेरिएशन. Now let's solve the practice set 7.2. First question, the information about numbers of co-workers and number of days to complete a work in a given is given in the following table. Complete the table. Okay, now here the table shows the number of workers and days required to complete that particular work. Okay, so it's very simple. Agar ek particular task ko aap कुछ पर्सन्स को असाइन कर रहे हो, कुछ वर्कर्स को, ओके, मीन्स अगर 10 वर्कर्स को आपने असाइन किया हो एक पर्टिकुलर टास्क, तो वो ज़्यादा जल्दी कंप्लीट करेंगे उस पर्टिकुलर टास्क को एज कम्पेयर टू द 5 वर्कर्स, राइट? मीन्स अगर 10 वर्कर्स है तो उसको कम डेज में कंप्लीट करेंगे, फ्यू डेज में, है ना? और अगर 5 वर्कर्स है तो उसको कंप्लीट करने के लिए ज़्यादा डेज लगेंगे. सो दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ इनवर्स वेरिएशन. ओके, दैट इज द एग्जाम्पल ऑफ इनवर्स वेरिएशन, एंड वी हैव टू सॉल्व द फर्स्ट क्वेश्चन बेस्ड ऑन दैट पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट. Now, in the first condition, number of workers 30 and days required to complete the task is 6. Okay, so आपको दोनों भी given है values, number of workers की भी value given है, days की भी value given है. So सबसे पहले आप क्या करोगे, constant of variation find करोगे. You will find the constant of variation. After that, you will form the equation of variation to get the missing values. To get the missing value. So in the third condition, number of workers is missing. Number of workers क्या है? Missing है. Days कितने हैं? 12 है. So आपका number of workers find करना है. Okay. Now let us solve the question number 1. First question. So first of all, आपको table given है. So let us suppose number of workers be x and number of days. ये क्या है? Workers है, okay? अब suppose करेंगे कि number of workers क्या है? X है, and days क्या है? Y, okay? Let x be number of workers, okay? Number of workers and y be number of days. Got it? आपने क्या करे, दो वेरिएबल्स असाइन करे. तो फर्स्ट कंडीशन में आपको गिवन है वर्कर्स की वैल्यू 30 है. वर्कर्स कितने हैं? 30, और उन्होंने कितने डेज काम में कंप्लीट किया वर्क? 6 डेज में. सेकेंड में 20 वर्कर्स है, तो उन्होंने कितने डेज में कंप्लीट किया वर्क? 9. अब आपको फाइंड करना है कि 12 डेज में कितने वर्कर्स कंप्लीट करें, राइट? अगर
वर्कर्स कितने होंगे जो टास्क कितने डेज में कंप्लीट होंगे. सो आपको क्या करना है, सेकेंड वाला जो थर्ड कंडीशन है वो फाइंड करनी है. सो सबसे पहले आप फर्स्ट जो वैल्यू गिवेन है आपको x इज इक्वल्स टू 13, y इज इक्वल्स टू 6, वो यूज करके आप k की वैल्यू मीन्स कॉन्स्टेंट की वैल्यू फाइंड करोगे, राइट. सो सिंस इट इज गिवन दैट x इज इन इनवर्सली x पे राइज इनवर्सली बाय y, राइट. सो x इज इक्वल्स टू k अपॉन y, राइट. नाउ वी नो द वैल्यू ऑफ x दैट इज 30 एंड वैल्यू ऑफ y इज 6, सो वी विल सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज. ओके, आप क्या करोगे, वैल्यू सब्स्टिट्यूट करोगे. सो x से प्लेस पे आप लिखोगे 30 k अपॉन y, y इज व्हाट 6, सो k इज नाउ व्हाट 30 into 6, सो वैल्यू ऑफ k इज इक्वल्स टू, देयरफॉर k इज इक्वल्स टू 180, राइट. मींस आपको k की वैल्यू मींस कांस्टेंट ऑफ वेरिएशन व्हाट यू गॉट हियर 180. अब आपको इक्वेशन फॉर्म करना है, सो इक्वेशन इज अगेन वेरी सिंपल. आपको जस्ट क्या करना है, x into y is equals to k. k की वैल्यू क्या है, 180. आपकी क्या हो गई, इक्वेशन हो गई. सो इट्स योर कॉन्स्टेंट एंड इट्स योर इक्वेशन. ओके, ये आपकी क्या इक्वेशन है. नाउ यू हैव टू यूज द इक्वेशन एंड यू हैव टू फाइंड द ऑल मिसिंग वैल्यूज. ओके, सो हियर यू कैन सी इन द थर्ड कंडीशन वैल्यू ऑफ y इज गिवन टू अस एज 12, राइट. आपको y की वैल्यू गिवन है, x की वैल्यू फाइंड करना है. इन विच कंडीशन, इन द थर्ड कंडीशन. ओके, so x is equals to question mark x find करना है, y is equals to 12 ये given है आपको. and now we know the equation, equation is what, x into y is equals to 180. आपको समझ में आ रहा है ना, are you getting, means आपको सबसे step, जैसे इसके पहले भी हम लोग के steps थे same वही steps रहेंगे, right. सबसे पहले आप क्या करते हो, हमेशा always you have to find the value of k that is constant, after that you will make the equation, right. एंड देन उसके बाद आप क्या करोगे, जो भी मिसिंग वैल्यूज है वो फाइंड करोगे इन द स्टेप बाय स्टेप. ओके, जस्ट डिफरेंस इज दैट वहाँ पे हम लोग डायरेक्ट प्रोपोर्शन यूज करते थे, दैट इज दिस वन, दिस सिंबल. और यहाँ पे हम लोग इनवर्स वेरिएशन यूज करें, मींस जो सेकंड टर्म है वो आपका क्या रहेगा, इनवर्स प्रोपोर्शन में रहेगा. ओके, नाउ लेट अस सॉल्व इट. सो नाउ द वैल्यू ऑफ एक्स इज मिसिंग हियर, सो वी हैव टू कीप इट एज इट इज, वाई इज 12, सो वी विल राइट द 12, 180. Now we have to find the value of x, so we'll keep it as it is. अब 12 को क्या करोगे, 180 के पास shift करोगे. So यहाँ पर तो ये multiplication है, clearly you can see here. तो यहाँ पर आने के बाद क्या हो जाएगा, divide. Now 12 से आपको क्या करना है, 180 को divide करना है. So 12 ones are 12, 12 ones are 12. Remaining is what, 6. So you will write here 6. So now it is now 60. So 12 fives are 60. So you here we got the value of x as 15. राइट, मीन्स जो मिसिंग वैल्यू थी थर्ड कॉलम में, वहाँ पे आपको क्या मिली वैल्यू, एक्स की 50. ओके, गॉट इट. नाउ नेक्स्ट, इन द नेक्स्ट कंडीशन नंबर ऑफ वर्कर्स इज गिवन टू यू, दैट इज 10, राइट. नेक्स्ट कंडीशन में आपको क्या है, नंबर ऑफ वर्कर्स की वैल्यू गिवन है 10. आफ्टर दैट आपको मिसिंग वैल्यू फाइंड करना है, दैट इज नंबर ऑफ डेज फाइंड करना है. मीन्स आपको एक्स की वैल्यू गिवन है, एक्स इज गिवन टू यू दैट इज 10 and y you are supposed to find. Okay, so आप क्या करोगे, यहाँ पे 10 substitute करोगे, y as it is रखोगे. So y is equals to what now, 180 upon 10, right. y is equals to 180 upon 10, so it will get cancelled 0, and here remaining is what, just simply 18 upon 1, that is 18. means y की value क्या मिली आपको, 18. okay, वेरी सिंपल. लास्ट वन यू हैव टू फॉलो द सेम रूल, सेम स्टेप्स. आपको लास्ट में नंबर ऑफ वर्कर्स मिसिंग है, राइट. नंबर ऑफ वर्कर्स मीन्स एक्स की वैल्यू फाइंड करना है, वाई गिवेन है, राइट. लास्ट कंडीशन, सो हियर यू विल राइट द वैल्यू ऑफ एक्स इज गिवेन टू यू दैट एक्स की वैल्यू मिसिंग है, वाई की वैल्यू गिवेन है, वाई इज 36. ओके, एक्स की वैल्यू फाइंड करना है इन द लास्ट कंडीशन. सो नाउ इन द लास्ट वन एक्स इज मिसिंग, x we are supposed to find and y is given as 36. y is equals to 36. Okay, and the equation is what, x into y is equals to 180. Now we'll use this concept again. X is missing, so we will keep x as it is. The value of y is 36, so y will be here, 180.
So now x is equals to 180 upon 36 means what you will do? You will divide the 180 by the 36. आप क्या करोगे? 36 से divide करोगे, okay? Now you know that 18 ones are 18, 0 will be as it is. 18 twos are 36, right? Now 2 ones are 2, 2 fives are 10. So here you got the value of x as 5, okay? X is equals to 5. आपको x की वैल्यू क्या मिली? 5 मिली. So now we got the all missing values. So our final answer will be the completed table, right? Means आपको जो missing values है आपको fill करोगे. यहाँ पे आप लिखोगे properly, okay? Number of workers, number of days. Got it? And first condition तो आपको already given थी 36. Then second में आपको given था 20 and 9. Second भी given थी. Third में आपका y की value given थी. X find करना था. राइट देन फोर्थ में आपको एक्स की वैल्यू गिवन थी वाई फाइंड करना था एंड लास्ट में आपको एक्स की वैल्यू फाइंड करना था वाई गिवन था दैट इज 36 सो नाउ वी गॉट द ऑल आंसर्स ओके जैसे यहाँ पे आप लोगों को फर्स्ट कंडीशन में क्या मिली आपको द वैल्यू यू गॉट एज 15 राइट देन यहाँ पर आपको नेक्स्ट क्या मिली वैल्यू y की 18 एंड लास्ट में आपको x की वैल्यू मिली 5 राइट सो देयर टेबल इज कंप्लीटेड ये आपका फाइनल आंसर ओके क्वेश्चन नंबर 1 का यू हैव टू राइट इट इन द लास्ट आप क्या करोगे सबसे पहले पूरा सॉल्यूशन लिखोगे स्टेप बाय स्टेप आफ्टर दैट यू विल मेक द फाइनल टेबल लाइक दिस ओके नाउ यू कैन सी हियर क्लियरली एज द वैल्यू ऑफ x इज गोज ऑन डिक्रीजिंग 30 20 15 10 5 तो y क्या हो रहा है इट गोज ऑन इंक्रीजिंग क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है 6 9 12 18 13 6 36 सो दैट इज इनवर्स वेरिएशन नाउ यू गॉट इट व्हाट इज इनवर्स वेरिएशन एक पर्टिकुलर वैल्यू इसके पहले हम लोगों ने देखे थे कि एक पर्टिकुलर वैल्यू अगर 1 है सो 1 से अगर वो 2 हो रही है तो अनदर 1 भी क्या हो जाएगी इंक्रीज हो जाएगी 4 से 8 हो जाएगी बट यहाँ पर आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हो कि जो फर्स्ट कंडीशन है जो फर्स्ट वैल्यू है एक्स की वो डिक्रीज होते जा रही है राइट इट इज डिक्रीजिंग एंड ये वाली जो वैल्यू है वो क्या हो रही है इंक्रीज हो रही है गोइंग इन द रिवर्स मैनर ओके गॉट इट सो हियर वी हैव कंप्लीटेड फर्स्ट क्वेश्चन नाउ लेट्स सी द सेकेंड वन सेकेंड क्वेश्चन Question number 2. Find the constant of variation and write equation of variation for every example given below. Now it's very simple. Kya given hai aapko? Aapko p ki value given hai. P aur q ye pehle sabse pehle express kiya hua hai ki they are in inverse variation. Got it? Then what is given to you? P ki value given hai, q ki value given hai. P is 15, q is 4. Ab using these values ko use karke aapko kya karna hai? Sabse pehle constant of variation find karna hai. Got it? कॉन्स्टेंट ऑफ वेरिएशन फाइंड करोगे आप और उसके बाद आप इक्वेशन ऑफ वेरिएशन फाइंड करोगे इट मीन्स जो स्टार्टिंग में आपका स्टेप होता है दो स्टेप के और इक्वेशन ये दोनों फाइंड करना है आपको दैट्स इट ओके मीन्स ये जो भी फोर क्वेश्चन गिवन है आपको उसमें सब में के की वैल्यू फाइंड करना है कॉन्स्टेंट की वैल्यू एंड देन इक्वेशन फाइंड करना है ओके सो नाउ लेट्स सॉल्व दिस क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 2 फर्स्ट पार्ट ओके गिवन इज पी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल विद क्यू एंड वैल्यू ऑफ पी इज इक्वल्स टू 15 क्यू इज इक्वल्स टू 4 सो नाउ व्हाट यू विल डू यू हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ के दैट इज कांस्टेंट एंड देन यू हैव टू फाइंड द इक्वेशन राइट ये दो वैल्यूज आपको क्या करना है फाइंड करना है सो नाउ लेट्स स्टार्ट द solution. So now since P is inversely proportional to Q, you will write P is equals to K upon Q, right? Got it? And value of K will be जब आप Q को यहाँ पे shift कर दोगे, right? P, so it will become multiply. तो आपको value क्या मिली?
के की p इंटू क्यू. नाउ वी विल सब्सटीट्यूट द वैल्यूज. p और q की वैल्यू सब्सटीट्यूट करोगे तो आपको k की वैल्यू मिल जाएगी. सिंपली यू विल राइट हियर p इज नाउ 15, q इज व्हाट 4, सो द k इज इक्वल्स टू 15 इंटू 4 एंड नाउ वी नो दैट 15 4 इज अ 60, राइट. सो दैट्स व्हाई देयरफॉर k इज इक्वल्स टू 60. ओके, तो आपको क्या मिला, कांस्टेंट ऑफ इक्वेशन इज व्हाट 60 एंड इक्वेशन इज व्हाट, जस्ट सिंपली आपको क्या करना है, p इंटू q इज इक्वल्स टू k, तो k की वैल्यू सब्सटीट्यूट करना है, दैट इज इक्वेशन, राइट. सो विल राइट हियर p इंटू q इज इक्वल्स टू 60. सो ये क्या है आपकी इक्वेशन है, गॉट इट. सो हियर इट इज नाउ कांस्टेंट ऑफ वेरिएशन एंड इट इज इक्वेशन ऑफ वेरिएशन, कांस्टेंट, दिस इज इक्वेशन. ये क्या आपका फाइनल आंसर है, दैट्स इट. मीन्स आपको जितने भी पार्ट्स गिवन है, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, सारे पार्ट्स में यही कंसेप्ट फॉलो करना. ओके, यू हैव टू डू दिस इन द सेकेंड क्वेश्चन ऑल्सो. ये जो सेकेंड पार्ट है वो भी सेम है एग्जैक्टली, आपको यही रूल फॉलो करना है. आई विल टेल यू द थर्ड वन, दैट इज द लिटिल बिट डिफरेंट. ओके, थर्ड कंडीशन जो गिवन है दैट इज s इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल विथ t स्क्वायर. ओके, मीन्स t से इनवर्सली बराबर नहीं कर रहा है, t के स्क्वायर से. ओके, तो आपको यहाँ पे जस्ट थोड़ा सा डिफरेंस है, आपको ये कंसेप्ट फॉलो करना है. देन आपको s की वैल्यू गिवन है 4, t की वैल्यू गिवन है 5. ठीक है, नाउ विल यूज दिस कंसेप्ट. सो नाउ सिंस s इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू t स्क्वायर, s विल बी इक्वल्स टू k अपॉन t स्क्वायर, राइट. मीन्स आपको k की वैल्यू कब मिलेगी, जब आप s और t को नहीं, जब t के स्क्वायर को, मीन्स आपको t से t की जगह पे स्क्वायर ऑफ t से मल्टीप्लाई करना है s को, राइट. सो यहाँ पे क्या करोगे आप, s इंटू t स्क्वायर लिखोगे. नाउ यू विल सब्सटीट्यूट द वैल्यूज, s इज व्हाट 4, t इज व्हाट 5, हियर यू विल राइट 5 स्क्वायर, गॉट इट. नाउ 4 इंटू 5 स्क्वायर इज व्हाट 25, मीन्स आप क्या करोगे 25 को 4 से मल्टीप्लाई करोगे, सो विल गेट द वैल्यू ऑफ k, सो देयरफॉर k इज इक्वल्स टू 100, राइट. 25 4 इज 100, सो हियर वी गॉट द वैल्यू ऑफ k, मीन्स कांस्टेंट की वैल्यू क्या मिली आपको 100 मिली सिंपली, एंड इक्वेशन क्या मिलेगी आपको s इंटू t स्क्वायर इज इक्वल्स टू k, मीन्स k की वैल्यू क्या है आपके पास 100, सो हियर यू विल राइट s इंटू t स्क्वायर इज इक्वल्स टू 100. ये आपका कांस्टेंट है और ये आपकी इक्वेशन है, ये फाइनल आंसर है थर्ड का, गॉट इट, अंडरस्टूड प्रॉपरली. नाउ फोर्थ वन जैसे यहाँ पे आपको स्क्वायर से वेराई करता हुआ गिवन है कंडीशन में, एस इज वेराइंग विद स्क्वायर ऑफ टी. फोर्थ कंडीशन में आपको स्क्वायर रूट से गिवन है, मीन्स एक्स इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ वन, गॉट इट. एंड द वैल्यू ऑफ एक्स इज गिवन टू अस एज 15 एंड वाई इज गिवन एज 9. ओके, नाउ विल सब्स्टिट्यूट. Since x is inversely proportional to square root of y, x is equals to k upon root y. So k की value क्या मिलेगी आपको, जब आप x और root y को multiply करोगे. Clear? Now we'll substitute the values. Okay? X की value क्या given है? Simply x is given to us at 15. So we will write here 15. And y की value है 9. So here you will write 9 in the square root. Right? Now, square root of 9 is what? 3. So, k is equals to 15 multiplied by 3. So, therefore, k is equals to what? 45. Right? Therefore, k is equals to 45. And the equation. Here we got the constant of variation. So, equation of variation is simple. X into root y is equals to k, right? So, k ki value kya hai? 45. So, here you will write k. X into root y is what? Is equals to 45. So ये आपका final answer है. Constant of variation, equation of variation. Got it now? So question number 2 is completed. First and second question today we have completed. Now from third question onwards we will continue tomorrow. Okay?